एक किसान को बहुत तेज भूख लग रही थी। उसने कबूतर को खाना लाने को कहा। कबूतर डर के मारे एक पैसों का पौधा लगाता है और उसे हर रोज पानी देता है। धीरे धीरे पैसों का पौधा बड़ा हो जाता है और कबूतर उन पैसों को तोड़ता है और बाजार की तरफ उड़ जाता है। बाजार जाकर वो काफी सारे फल फ्रूट लेता है और ट्रक में भर कर ले आता है। किसान उन फलों को मजे से खाने लगता है। इसी दौरान तेज तूफान और बारिश आनी शुरू हो जाती है। कबूतर उड़कर पैसों वाले पेड़ के पास जाता है, लेकिन पेड़ के सारे पैसे भीग जाते हैं। कबूतर ये सब देखकर रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।